Hello friends, a new lot of Murra buffaloes for sale in Hyderabad at Salman Dairy Farm. आज आप लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया क्वालिटी वाली मुर्रा बफेलो है। देख सकते हैं आप लोग, इसके सींग हैवी बॉडी स्ट्रक्चर में है। थर्ड लैक्टेशन, मिल्क कैपेसिटी 12 लीटर्स प्लस। टाइम का 6 लीटर देगी दूध ही आराम से। बहुत ही अच्छी क्वालिटी वाली बफेलो है, एकदम हैवी बॉडी स्ट्रक्चर में है और ऑर्डर भी काफ़ी हैवी है इसका। मिल्किंग हो गई है इनकी, बहुत ही बढ़िया। फॉर मोर डिटेल्स प्लीज़ कॉन्टैक्ट 7288899974। सलमान भाई, लोकेशन चंदनगुट्टा एक्स रोड नियर फलकनुमा ब्रिज। थैंक यू फॉर वॉचिंग। इसका प्राइस पर्सनल रहेगा भाई, ज़्यादा नहीं रहेगा, एकदम रीजनेबल प्राइस में दे देंगे बफेलो। प्लीज़ कॉन्टैक्ट फॉर मोर डिटेल्स। ले लो भाई, अंदर ले लो।